it was a wonderful experience. It was total around 2 hours of ride, and the guide actually guided very well all the birds and their description from where they are coming. It was nice experience, worth coming here. The flamingos, of course, yeah. Yeah. Are they in good numbers? Yeah, it was in a good number. So according to them, when visitors are less, then of course they'll come more towards us. But now they were a bit far, but it was a very good experience. Actually, it's pretty wonderful. I came from Pune, so it took me like 2 hours to reach this place. So it was like around like an hour or probably close to 2 hours ride, the boat ride. Could see a couple of birds and clicked a few pics. There is a bunch of flamingos there, which I think is the greatest sight here. Yeah, a couple of my friends are bird watchers, really. So I was informed that this is happening, and if I miss around this time, they'll be gone within a month. So yeah, and Pune anyway has a lot of birds, and I'm generally an animal lover, so yeah, and nature lover. So it was a great experience. अलग अलग वैरायटी के माइग्रेटरी बर्ड्स बहुत आते हैं जो नेचर्स लवर्स, बर्ड लवर्स, फैमिलीज़, बहुत वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स, वो बहुत बारामती नियर भिगवन में ये बर्ड सेंचुरी बहुत फेमस है ऑल इंडिया, ऑल महाराष्ट्र में। और अलग अलग वैरायटी के बर्ड्स बहुत आते हैं जो बारटेल गॉडविट अलास्का कंट्री से माइग्रेशन करता है, बार हेडेड गोस हिमालय से माइग्रेशन करता है, रुडिशल डक, चक्रवाक ब्राह्मणी बतख बोलते हैं उसको, नॉर्दर्न शाउलर, ऑस्प्रे, ग्रेटर स्पॉटेड ईगल, वेस्टर्न मार्च हेरियर और एनी मोर बर्ड्स से अलग अलग वैरायटी के बहुत बर्ड्स है। ब्लैक विंग स्टील शेकाट्या जो पेंटेड स्टॉर्क रहता है, उसका पीछे टेल में बहुत बढ़िया कलर रहता है, वो फैमिली फोटोग्राफर देखने को अच्छा लगता है उनको, जो पेंटेड स्टॉर्क। और ग्लोसी आईबीएस, उसको शाइन बहुत रहता है फरवरी मार्च में, ग्लोसी आईबीएस मोर शराटी बोलते हैं मराठी में, उसका शाइन चमक बहुत बढ़िया रहता है ग्लोसी आईबीएस में। और नॉर्दर्न शाउलर, ब्लैक विंग स्टील शेकाट्या, ग्रेटर स्पॉटेड ईगल और अलग अलग वैरायटी के बहुत बर्ड्स हैं। मेन अट्रैक्शन फ्लेमिंगो देख के ना ज़बरदस्त खुशियाँ मनाते, बहुत बढ़िया, क्योंकि फ्लेमिंगो बहुत बड़ा है, 4-5 फुट का हाइट है, पैर पिंक, फेदर पिंक, उसका बिग पिंक ज़बरदस्त शाइन दिखता है, उसका अंदर रेड कलर ज़बरदस्त दिखता है उसका फ्लेमिंगो के पंख फेदर में। और जो फ्लेमिंगो के जुवेनाइल बच्चे रहते हैं ना, उनका ब्लैक थोड़ा सा ग्रे कलर रहता है, वो जो अलगी खाता है ना, अलगी खा के फुड का अलगी खाता है ना, तो उसको प्रोटीन मिलता है, तो कलर बहुत ज़बरदस्त आता है उनको। वो जो अभी बारटेल गॉडवेट, बार हेडेड गोज, फ्लेमिंगो, नॉर्दर्न शाउलर, ये बहुत रफ हो, वो जो माइग्रेटरी बर्ड्स बहुत दूर दूर से आते हैं। और जो फ्लेमिंगो है ना, साइबेरिया से रन ऑफ कच्छ गुजरात से यहाँ से माइग्रेशन करता है, और देखने को बहुत बढ़िया बर्ड सेंचुरी है। वो जो नॉन स्टॉप आता है, जो बार हेडेड गुज आता है, 20-22 दिन में नॉन स्टॉप आता है। और जो बार हेडेड गुज मराठी में उसको पट्ट कदम होता है। और जो बारटेल गॉडविट है, उसका न्यूज़ आया है 2 महीने पहले, बारटेल गॉडविट उसने नॉन स्टॉप 11 दिन में 11 दिन में नॉन स्टॉप 13,560 किलोमीटर नॉन स्टॉप पार किया, उसको ट्रैक बेटर दिया था। वो अलास्का से टास्मानिया उसने ये किया था, उड्डान किया था। वो बर्ड भी यहाँ पे पहुंचे। हाँ, इधर बहुत बैठे, वो बारटेल गॉडवेट है, ग्लोसी आईबीएस है। जो लोग वाटर सनराइज और जो वाटर देख के व्यू, अच्छा व्यू रहता है बर्ड्स का। और वाटर और जो बर्ड्स मिला ना उनको, तो बहुत खुश रहते हैं। अलग अलग वैरायटी के बर्ड्स है, उनका रंग, शाइन बहुत अलग अलग है, डिज़ाइन।